गाय में से इतने सारे पैसे निकल आए। जी भाईजान, ये वाली गाय पसंद आई है आपको? ओ जी भाई आ गया, उस वाली का रेट बताएं। बेटा मुझे इग्नोर मत करना। आज जो भी इस वीडियो को एक लाइक करके सब्सक्राइब करेगा उसको 2 घंटे में खुशखबरी मिलेगी। यकीन ना हो तो करके देख लो, और जाते जाते कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिख देना। और भाईजान मैंने पहले ही कहा था आपको, बड़ी नायाब गाय है ये। जैसे ही घर लेके जाएंगे बरकतें आएंगी, पैसों की कमी तो कभी आएगी नहीं।